एवरीवन, सो इन दिस लेक्चर हम लोग नया एक टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं अपना रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर। आपका सेकेंड ईयर की फार्माकोलॉजी में जो रेस्पिरेटरी सिस्टम का सिलेबस है उसमें हम जो पहला चैप्टर हम पढ़ेंगे वो है एंटी ट्यूसिव ड्रग्स, या जो कफ या खांसी के लिए जो यूज़ होती हैं ड्रग्स, उनको हम आज पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन क्या है, कफ क्या है। एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है, ठीक है, जिसमें क्या होता है कि रेस्पिरेटरी सिक्रीशंस और जो फॉरेन पार्टिकल्स आपके एयर पैसेज वे के अंदर आ जाते हैं उनको एक्सपेल्ड आउट करना या उनको बॉडी से बाहर निकालना। खांसी जब आती है तो रेस्पिरेटरी जो सिक्रीशंस होती हैं और जो फॉरेन पार्टिकल्स होते हैं जो आपके एयर पैसेज वे में होते हैं उनको बाहर निकालने के लिए एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। और ये होता है ड्यू टू स्टिमुलेशन ऑफ मैकेनोरिसेप्टर्स या कीमोरिसेप्टर्स। जो आपका थ्रोट होता है, गले में आपके मैकेनोरिसेप्टर्स होते हैं और कीमोरिसेप्टर्स होते हैं। तो जब आप पे कोई भी रेस्पिरेटरी पैसेज के अंदर कोई केमिकल आता है या कोई सिक्रीशंस होती हैं तो उनसे कीमोरिसेप्टर भी एक्टिवेट होते हैं और मैकेनोरिसेप्टर्स जो हैं उनकी स्टिमुलेशन से भी आपको कफ आती है। इट occurs ड्यू टू स्टिमुलेशन ऑफ मैकेनोरिसेप्टर्स और कीमोरिसेप्टर्स इन थ्रोट एंड रेस्पिरेटरी पैसेज। और स्ट्रेच रिसेप्टर्स इन द लंग्स के अंदर भी आपके जो स्ट्रेच रिसेप्टर्स होते हैं वो भी एक्टिवेट होते हैं, तो वहाँ से भी एक्सपल्शन जो है वो उसमें हेल्प आउट होता है। कफ में भी यूजलेस और यूज़फुल। तो यूजलेस कब होती है? जब नॉन प्रोडक्टिव कफ होती है, मींस कि उसमें कोई भी स्क्रीशंस जो हैं वो नहीं होती। नॉन प्रोडक्टिव कफ है, आप जो है वो सिर्फ खांसी, आपको ड्राई कफ जिसको हम कहते हैं उसको हम नॉन प्रोडक्टिव कफ भी कहते हैं, तो वो जो है वो यूज़लेस होती है। और यूज़फुल कौन सी है? जो प्रोडक्टिव कफ होती है, मींस कि उसके अंदर जो स्क्रीशंस होती हैं वो भी बाहर आती हैं पैसेज वे से, खांसी जब आप करते हैं। वो ड्राई कफ नहीं होती। ड्राई कफ है वो यूज़लेस है, और जो प्रोडक्टिव कफ है जिसके अंदर प्रोडक्ट हो, मींस के सिक्रीशंस हों, वो यूज़फुल होती है, ताकि जो एयर वे है आपको उसको ड्रेन किया जा सके। इसकी जो सप्रेशन है वो नॉट डिज़ायरेबल। अगर तो ड्राई कफ है तो उसको आप सप्रेस करो, लेकिन अगर प्रोडक्टिव कफ है तो वो आपके लिए ही अच्छी है कि आपका जो एयर वे है वो साफ़ हो रहा है, तो उसमें डिज़ायरेबल नहीं है कि इसको सप्रेस किया जाए। अनलेस ये है कि अगर कंटिन्यूसली कफ आ रही है और आपको जो है वो काफ़ी ज़्यादा इरिटेशन हो रही है, अनकंफर्टेबल हो रहे हो आप, देन आप उसको भी जो है वो सप्रेस करने की तरफ जा सकते हो। बट रिकमेंडेड यही है कि जो प्रोडक्टिव कफ है उसको सप्रेस ना किया जाए। देन क्लासिफिकेशन। अब एंटीट्यूसिव ड्रग्स या एंटी कफ ड्रग्स के अंदर कौन कौन सी ड्रग्स को यूज़ किया जाता है, उसमें पहली क्लास है फेरेंजियल डिमल्सेंट्स। फेरेंजियल डिमल्सेंट्स में क्या आता है? लोजेंजेस आते हैं, कफ ड्रॉप्स आते हैं, लिंकटोसिस आती हैं, जिसमें जो सिरप, ग्लिसरीन, लिक्रिस, ये चीज़ें जो है वो फेरेंजियल डिमल्सेंट्स में आती हैं। देन एक्सपेक्टोरेंट्स होते हैं जो म्यूकोकाइनेटिक्स, मींस के आपका जो म्यूकोलिटिक्स होती हैं और ब्रोंकल सिक्रीशन को एनहांस करने वाली होती हैं, वो ड्रग्स इसमें आती हैं। एक्सपेक्टोरेंट्स कहते हैं उन्हें, उसमें ब्रोंकल सिक्रीशन एनहांसर्स होते हैं और म्यूकोलिटिक्स होते हैं। इनका हम फर्दर जो मैकेनिज़्म है और किस तरह ये एक्ट करते हैं और ये क्या चीज़ है, ये हम आगे डिस्कस कर लेते हैं। जो कफ सेंटर सप्रेसेंट्स हैं, जो क्लास सी है वो है कफ सेंटर सप्रेसेंट्स, कि जो कफ सेंटर होते हैं आपके उनको सप्रेस कर दिया जाए। तो उसमें ओपियोइड्स हैं, जिसमें कोडीन और जो इथाइल मॉर्फिन है ये आ जाते हैं। और नॉन ओपियोइड्स हैं जो नोस्कापीन, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन और एंटीहिस्टामीन्स हैं कुछ, जिसमें क्लोरफेनिरामीन, डाइफेनहाइड्रामीन, प्रोमेथाजीन, और जो पेरिफेरली एक्टिंग करते हैं, ठीक है। जो कफ सेंटर हैं वो तो आपका सीनस में जाकर स्प्रेस कर रहे हैं, लेकिन जो पेरिफेरली एक्टिंग कर रही हैं जो ड्रग्स, उसमें आती है प्रीनोक्सडायाजीन। अब जो एडजुवेंट एंटीटूसिव्स हैं, मींस के जो हम कम्बिनेशन में दे सकते हैं, वो ब्रोंकोडायलेटर्स हैं। जो ब्रोंकोडायलेटर्स हैं वो आप पढ़ चुके हैं पैरासिम्पथेटिक सिस्टम और सिम्पथेटिक सिस्टम के अंदर, एएनएस के अंदर। तो उसमें हमने पढ़ा था कि ब्रोंकोडायलेटर्स कौन कौन से हैं, साल्ब्यूटामॉल और टर्ब्यूटालीन। तो इनको हम कम्बिनेशन में दे सकते हैं। अब फर्स्ट ऑफ ऑल हम फेरेंजियल डिमल्सेंट्स की जो फार्माकोलॉजी है वो देख लेते हैं। इसमें जो आपके एडवर्स इफेक्ट आएंगे, जो कॉमन एडवर्स इफेक्ट हैं, वो है नोज़िया, हेडेक, डिजीनेस और गैस्ट्रिक इरिटेशन। अब फेरेंजियल डिमल्सेंट्स में क्या होता है कि ये आपके थ्रोट को सूदिंग प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। और एफरेंट जो इम्पल्सेस होती हैं
जो इरिटेटेड फेरेंजियल म्यूकोजा से आपकी इम्पल्सिस आ रही होती हैं कफ सेंटर को, उनको कम करते हैं। इससे क्या होता है कि जो सिम्टोमेटिक रिलीफ है ड्राई कफ के अंदर वो आपको मिलता है। ठीक है, ये सूदिंग प्रोवाइड करते हैं। जिस तरह आपने फेरेंजियल डिमल्सेंट्स की एग्जांपल अगर आप दूं तो स्टेप्सिल्स का आपने नाम सुना है, वो भी आपके गले को जो है वो सूदिंग प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट इसके बाद आते हैं एक्सपेक्टोरेंट्स। एक्सपेक्टोरेंट्स में फर्स्ट वन है ब्रोंकियल सिक्रीशन एनहांसर्स। तो ब्रोंकियल सिक्रीशन एनहांसर्स का क्या काम होता है कि ये इंक्रीज़ करते हैं ब्रोंकियल सिक्रीशन को, या तो सिक्रीशन को इंक्रीज़ कर देंगे या उस सिक्रीशन की विस्कोसिटी को कम कर देंगे। जिससे क्या होता है कि आपकी जो कफ जब आती है वो प्रोडक्टिव होती है, मींस कि उसमें जो भी आपकी जो कफिंग से जो सिक्रीशंस हैं उनका जो रिमूवल है वो फैसिलिटेट हो जाता है। या तो ब्रोंकियल सिक्रीशन ज़्यादा कर दो ताकि जब आप कफ करो तो सारा जो पैसेज वे आपको क्लीन हो, सिक्रीशंस भी बाहर आएँ कफ से, या फिर जो कफ जो आपकी प्रोड्यूस हो रही है ब्रोंकियल सिक्रीशंस उनको उसकी विस्कोसिटी रिड्यूस कर दी जाए। इसमें सोडियम और पोटेशियम सिट्रेट जो होता है वो इंक्रीज़ करते हैं ब्रोंकियल सिक्रीशन बाय सॉल्ट एक्शन। अपना जो इनका सॉल्टी एक्शन होता है, क्योंकि ये जो है सोडियम और पोटेशियम इनका एक सॉल्ट एक्शन होता है, वाटर को अपने पास बुलाते हैं। क्योंकि ये सोल्यूट है तो वाटर इनकी तरफ आएगा, तो वाटर जो है वो इसको एनहांस करते हैं जिससे ब्रोंकियल सिक्रीशन भी ज़्यादा हो जाती है। तो ये अपना एक सॉल्ट एक्शन के थ्रू ब्रोंकियल सिक्रीशंस को एनहांस करते हैं। और जो पोटेशियम आयोडाइड है वो किस तरह एनहांस करता है कि सिक्रीट करता है होता है ब्रोंकियल ग्लैंड से। जो पोटेशियम आपका आयोडाइड है वो सिक्रीट होता है ब्रोंकियल ग्लैंड से, लंग्स के अंदर सिक्रीट आउट होता है, वहाँ पे भी इरिटेशन करता है और इरिटेट कर सकता है आपकी एयरवे म्यूकोजा को। तो ये अपना एक्शन जो है वो इरिटेशन से जो है वो परफॉर्म करता है कि जब इरिटेट करेगा उससे भी आपकी जो ब्रोंकियल सिक्रीशंस है वो एनहांस होती हैं। अब इसमें अमोनियम सॉल्ट्स आते हैं। अमोनियम सॉल्ट्स किस तरह करते हैं कि ये नोज़िएटिंग होते हैं, मींस कि आपका जो है ना वो थोड़ा दिल घबराता है और साथ आपकी जो ब्रोंकियल सिक्रीशंस हैं वो इंक्रीज़ होती हैं उस सिनेरियो के अंदर। तो अमोनियम सॉल्ट जो हैं वो नोज़िएटिंग होते हैं और रिफ्लेक्सली इंक्रीज़ करते हैं रेस्पिरेटरी सिक्रीशंस कि आपका जब दिल घबराता है तो ऑटोमेटिकली रेस्पिरेटरी सिक्रीशंस है वो एनहांस कर जाती हैं। इसके साथ जो टोलू बाल्सम है ये एक प्लांट प्रोडक्ट है, ये भी इंक्रीज़ करता है सिक्रीशंस को और साथ क्या करता है कि एक तो ये एनहांस करेगा ब्रोंकियल सिक्रीशंस को और आपका जो म्यूकोसिलरी फंक्शन होता है उसको भी ये बढ़ाता है। जो म्यूकोसिलरी फंक्शन ये है कि जो आपका सीलिया होते हैं ना, आपके जो एयरवे पैसेज है उसमें सीलिया होते हैं। सीलिया क्या होते हैं, उनकी मूवमेंट होती है और वो क्लीनिंग कर रहे होते हैं आपके एयरवेज को। वो सेल्फ क्लीनिंग मैकेनिज्म होता है बॉडी का, तो ये उस मैकेनिज्म को भी ज़्यादा करते हैं। देन इसके बाद आते हैं म्यूकोलिटिक्स। म्यूकोलिटिक्स आपको पता होगा म्यूकस और लिटिक का होता है ब्रेकडाउन। म्यूकस की ब्रेकडाउन करना, उसकी विस्कोसिटी भी कम हो जाती है इस केस के अंदर। और इसमें कौन सी ड्रग्स आती हैं, इसमें आती हैं ब्रोमहेक्सिन जिसमें डेरिवेटिव है ये अल्कलॉइड वेसिसिन का, और ये भी वसाका प्लांट प्रोडक्ट है उससे लिया जाता है। इसका मैकेनिज्म क्या है कि ये पोटेंट म्यूकोलिटिक है और म्यूकोकाइनेटिक है, मींस के क्या करता है कि थिन कॉपियस ब्रोंकियल सिक्रीशन। क्योंकि म्यूकोलिटिक है, म्यूकस की ब्रेकडाउन करता है, जो उसकी जो थिकनेस है वो कम हो जाती है, तो ये थिन ब्रोंकियल सिक्रीशन जो है वो करता है। और किस तरह करता है, डीपॉलीमराइज करता है म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स को। ब्रेकडाउन कह लो, म्यूकोलिटिक का मतलब है कि म्यूकस की ब्रेकडाउन या जो म्यूकस के अंदर जो म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स हैं उनको डीपॉलीमराइज करना, उनकी चेन को तोड़ना। पॉलीसेकेराइड्स चेन से बनता है तो चेन को तोड़ना, डीपॉलीमराइज करना। तो वो चीज़ करके ये थिन सिक्रीशंस को प्रोड्यूस करता है डायरेक्टली एज वेल एज बाय लिबरेटिंग लाइसोसोमल एंजाइम्स। या तो डायरेक्टली उनकी डीपोलिमराइज कर देगा या फिर जो लाइसोसोमल एंजाइम्स होते हैं उनके थ्रू जो म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स हैं उनको डीपोलिमराइज कर देगा। मींस के नेटवर्क जो होता है उनके फाइबर्स का स्पूटम के अंदर वो कम हो जाएगा। कि जो आपका स्पूटम होता है या जो आपका म्यूकस होता है या बलगम होती है उसमें जो पॉलीसेकेराइड्स हैं म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स उनको डीपोलिमराइज करना, उनका जो नेटवर्क है उसको ब्रेक करना, ये काम होता है म्यूकोलिटिक्स का। यूजेस इनके क्या है कि प्रोडक्टिव कफ के अंदर यूज़ की जाती हैं जहाँ पे थिक स्पूटम होता है आपका, तो वहाँ पे आप उसको यूज़ कर सकते हो थिन करने के लिए, ताकि वो इजीली जो है वो आपकी कफ से बाहर आ सकें और क्लीनिंग आपके एयर पैसेजवे की क्लीनिंग हो सके। और अगर म्यूकस प्लग्स हों, मींस के म्यूकस का जो है वो इतनी थिकनेस हो कि वहाँ पे वो आप कह लें कि प्लग बना चुके हैं, तो वहाँ पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं ताकि इसको थिन करे और वहाँ से म्यूकस जो है वो रिलीज़ आउट हो।
देन इसके एडवर्स हैं, इफेक्ट्स हैं, फार्माकोकाइनेटिक्स हैं, और म्यूकोलिटिक्स के अंदर ही एसिटाइलसिस्टीन आता है या कार्बोसिस्टीन आता है। इनका मैकेनिज़्म क्या है कि ये जो आपकी म्यूकोप्रोटीन्स होती हैं, जो आपका ब्रोमहेक्सिन था वो म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स पे वर्क कर रहा था, जो आपका एसिटाइलसिस्टीन है ये म्यूकोप्रोटीन्स के ऊपर, क्योंकि सिस्टीन एक अमाइनो एसिड है, तो म्यूकस प्रोटीन्स के ऊपर ये एक्शन अपना परफॉर्म करते हैं। क्या करते हैं कि डाइसल्फाइड बॉन्ड्स को ओपन करते हैं म्यूकोप्रोटीन्स के अंदर। जो स्पूटम है आपका उसके अंदर म्यूकोप्रोटीन्स होती हैं, म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स होती हैं, म्यूकस होता है, तो उसमें क्या करते हैं जो म्यूकोप्रोटीन्स हैं उनके जो डाइसल्फाइड बॉन्ड्स हैं उनको ये ओपन करते हैं, मीन्स के ब्रेक करते हैं या ओपन करते हैं, मेकिंग इट थिन, उसको थिन कर देते हैं ताकि वो इजीली रिमूव हो सके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से। इसको भी हम प्रोडक्टिव कफ के अंदर यूज़ कर सकते हैं जहाँ पे थिक स्पूटम होता है, और एडवर्स इफेक्ट्स आ जाते हैं इसके भी। देन ओपियोइड्स हैं, ओपियोइड रिसेप्टर पे एक्ट करते हैं, ये सेंट्रली एक्टिंग होते हैं, मींस कि जो कफ सेंटर्स हैं उनको सप्रेस करते हैं। तो इसमें कोडीन आता है। कोडीन क्या करता है कि इसका मैकेनिज्म क्या है कि ये ओपियोइड रिसेप्टर्स पे ब्रेन के अंदर एक्शन परफॉर्म करते हैं और कफ सेंटर को सप्रेस करते हैं, जिससे क्या है कि आपकी जो कफ एपिसोड्स हैं, मींस खांसी की जो फ्रीक्वेंसी है वो कम हो जाती है, और इसके जो चांसेस हैं अब्यूज़ के वो लेस होते हैं दैन मॉर्फिन, क्योंकि मॉर्फिन एडिक्टिव होती है। तो कोडीन जो है, आप चाय के अंदर भी कोडीन होती है, तो ये ज़रा लेस जो है वो अब्यूसिव है दैन मॉर्फिन। मॉर्फिन की एडिक्शन होती है तो इसको लोग मिस यूज़ बहुत करते हैं मॉर्फिन का। तो इसके जो यूजेस हैं वो नॉन प्रोडक्टिव कफ के अंदर होते हैं कि अगर आपने उसको सप्रेस करना है तो। देन कॉन्ट्राइंडिकेशंस हैं कि एस्थमेटिक पेशेंट है उसमें आपने इसको नहीं देना। नॉन ओपियोइड्स में क्या आते हैं, नोस्कापीन आती है, और इसमें ये भी एक ओपियम अल्कलॉइड है, ओपियोइड रिसेप्टर्स पे एक्ट करता है सीएनएस के अंदर और डिप्रेस करता है कफ सेंटर को, एपिसोड या फ्रीक्वेंसी कम करता है। लेकिन क्योंकि ये नॉन ओपियोइड्स हैं तो इनका कोई भी नारकोटिक या एनाल्जेसिक या कोई डिपेंडेंस, कोई एडिक्शन, ये चीज़ नहीं आती, सेडेशन नहीं होती, तो ये प्रेफरेबल होते हैं नॉन ओपियोइड्स, कि इसमें आपको कोई मिसयूज़ नहीं है, कोई आपका इसमें डिपेंडेंस नहीं है, कोई एडिक्टिव एक्शन नहीं है इनका, तो इसलिए ये जो है वो ओपियोइड से ज़्यादा बेहतर है। यूजेस क्या है कि नॉन प्रोडक्टिव है, ड्राई कफ के अंदर यूज़ हो सकता है, और स्पाज़मोटिव कफ है उसमें भी ये यूज़ की जा सकती हैं। एडवर्स इफेक्ट्स हैं देन इसके, और डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन है इसके अंदर। इसका मैकेनिज्म क्या है कि ये सिंथेटिक सेंट्रल NMDA मींस के जो एन मिथाइल डी एस्पार्टेट रिसेप्टर होता है उसको एंटागोनाइज करते हैं, ठीक है। NMDA जो एन मिथाइल डी एस्पार्टेट रिसेप्टर है ना, ये एक्टिवेट करता है कफ सेंटर को CNS के अंदर। तो जब हम इसको एंटागोनाइज कर देंगे, इसको ब्लॉक कर देंगे, तो ये सप्रेस कर देगा कफ सेंटर को CNS के अंदर। और जो इसका डी आइसोमर होता है, आइसोमर्स होते हैं ना, L आइसोमर और डी आइसोमर, डेक्स्ट्रो रोटेटरी और लीवो रोटेटरी, तो इसका जो डी आइसोमर होता है उसका एंटीटोसिव एक्शन होता है, और जो डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन का जो L आइसोमर होता है वो एनाल्जेसिक होता है। तो आपने याद रखना है MCQs के हवाले से कि कौन सा आइसोमर इसका कफ के अंदर यूज़ होता है, तो डी आइसोमर इसका कफ के अंदर यूज़ होता है। नेक्स्ट एंटीहिस्टामीन्स हैं, इसमें क्लोरफेनिरामीन आती है। इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है कि ये इनहिबिट करता है हिस्टामीन रिसेप्टर्स को CNS के अंदर। तो इसका जो एंटीटोसिव एक्शन किस तरह आता है, क्योंकि आपको पता है कि जब हम हिस्टामीन रिसेप्टर्स को इनहिबिट करते हैं तो जो सेडेटिव इफेक्ट भी आता है CNS के अंदर। तो ये क्या करते हैं कि जो सेडेशन आ रही है CNS के अंदर, एंटीहिस्टामीन्स जो हैं वो सेडेटिव होती हैं, थोड़ी सी नींद आती है, डिजीनेस होती है, इसमें आपको सेडेशन होती है। तो उस सेडेशन के अंदर जब आप जाते हो उस कंडीशन के अंदर, तो आपकी जो कफ है वो खुद ब खुद सप्रेस हो जाती है। तो ये इसका मैकेनिज्म है कि ये H1 रिसेप्टर्स को इनहिबिट करते हैं CNS के अंदर, और सेडेशन जब होती है उससे इनडायरेक्टली आपका जो कफ है वो सप्रेस हो जाती है। प्लस ये एंटीकोलिनर्जिक एक्शंस भी जो है वो करते हैं अपना, इनका क्लोरफेनिरामीन का एंटीकोलिनर्जिक एक्शन भी होता है इसके साथ साथ। हिस्टामीन को तो ब्लॉक कर ही रहे हैं, लेकिन साथ एंटीकोलिनर्जिक एक्शन भी होता है जिससे ब्रोंकियल सिक्रीशंस भी कम होती हैं, ठीक है। तो इनको हम एडिट करते हैं कफ फॉर्मुलेशंस के अंदर कॉम्बिनेशन विद अदर एंटीट्रोसिव ड्रग्स के किसी और। जब आप देखोगे कि आप कोई भी खांसी वाली दवाई लेते हो, हम सिरप लेते हैं ऐसी फाइल, उसके अंदर भी सेडेशन होती है, तो इनको कॉम्बिनेशन में ऐड अप किया जाता है कि थोड़ी सी जो है वो सेडेशन भी करवा दी जाए ताकि जो आपकी कफ है वो सप्रेस हो जाए, प्लस एंटीकोलिनर्जिक एक्शन से जो आपका ब्रोंकियल सिक्रीशंस है वो भी थोड़ी कम हो जाती हैं। दैन इनके भी एडवर्स इफेक्ट्स हैं और काइनेटिक्स हैं। लास्ट पे है पेरिफेरली एक्टिंग, जो आपके पेरिफेरल सिस्टम में एक्ट करते हैं। इनका मैकेनिज्म क्या होता है कि ये
डिसेंसिटाइज करते हैं पल्मोनरी स्ट्रेच रिसेप्टर्स को, कि आपको जब कफ की जो डिज़ायर होती है उसमें पल्मोनरी स्ट्रेच रिसेप्टर्स का अपना रोल होता है। तो जब ये उसको डिसेंसिटाइज कर देते हैं तो उससे भी आपका क्या होता है कि जो कफ की इम्पल्सिस होती हैं जो लंग्स से ओरिजिनेट करनी होती हैं, तो वो आपकी जो इम्पल्सिस हैं वो कम ओरिजिनेट होती हैं, क्योंकि आपका जो पल्मोनरी है वो आपके जो लंग्स हैं वो स्ट्रेच नहीं इतना कर रहे, ठीक है, उनके रिसेप्टर्स एक्टिवेट नहीं हैं तो स्ट्रेच नहीं इतना करेंगे, तो उनसे जो आपकी जो कफ की इम्पल्सिस हैं वो ओरिजिनेट होके लंग्स से आगे जाएंगी नहीं। तो जब ये एक्ट करेगा पेरिफेरली तो मीन्स के डिसेंसिटाइज कर देगा पल्मोनरी स्ट्रेच रिसेप्टर्स को, जिससे आपकी इम्पल्सिस ओरिजिनेट नहीं होंगी लंग्स में और आपको जो कफ है वो एपिसोड्स जो हैं या फ्रीक्वेंसी जो है वो कम हो जाएगी। तो इसका भी जो यूज़ है वो कफ है अगर ब्रोंकियल ओरिजिन की कफ है, ठीक है, अगर लंग्स के जो आपके ब्रोंक्यूल्स हैं वहाँ से ओरिजिनेट होती है कफ, आपकी स्ट्रेच रिसेप्टर्स के थ्रू ओरिजिनेट होती है, तो वहाँ पे हम इनको दे सकते हैं ताकि वो डिसेंसिटाइज करें और इम्पल्सिस लंग्स से ओरिजिनेट होकर आगे सीएनएस को पास ना हो। तो जब सीएनएस को जो जाएंगी नहीं, कफ जो आपका सेंटर है वो एक्टिवेट नहीं होगा, तो आपकी जो कफ एपिसोड्स हैं वो कम हो जाएंगी। तो ये आपके एंटीटोसिव ड्रग्स थी रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर। नेक्स्ट आगे इंशाल्लाह हम बाकी चैप्टर्स को डिस्कस कर लेंगे।